मैं भी सिंगल। रेडी सर? बिल्कुल। आप कौन कौन आ रहे हैं? सबसे पहले तो आपको थैंक यू यार, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। Where's Gudda? उनकी भी वेट करते हैं। गुड्डा को आने दो यार, उसे ले लूँ काम, उसी का शो है। Very happy birthday to you, should we sing? So sweet. Very sweet, thank you. So sweet. Happy birthday to Siddharth. Happy birthday to you. Thank you guys. That's so sweet. Can you say it's a birthday gift from Rohit to you today? Exactly. Yeah, unhone mujhe gift diya. I can keep this. But yeah, it's a birthday gift to walk for him. Yeah, main unke sath मैंने रैंप वॉक 10 साल पहले करी थी तकरीबन, जब मैं कॉलेज में था तब की मॉडलिंग में, और 10 साल बाद मुझे मौका मिला। और हम लोग बात ही कर रहे थे कुछ महीनों पहले कि यार वी हैव टू डू अ शो टुगेदर, और फिर जब ये बॉम्बे आए तो मेरे जन्मदिन पे ही ये शो था। सो इट वॉज क्वाइट एक्साइटिंग टुडे, और आई थिंक बहुत अच्छा शो गया सबका। I think it was. I mean, with these fabulous outfits and very majestic, very regal. I think the setting, जो यहाँ पे इन्होंने स्टेज बनाया, वो बहुत ही खूबसूरत है। And the music. Music, मैम लाइव सिंग कर रही थी हमारे, हम सब के लिए, और obviously गुड्डा के outfits, इतने सारे models और इतने सारे outfit और हर किसी की detail देख के, I think बहुत ही apt था। It's very royal and we're quite happy to walk for Blender's Pride Fashion Tour. And their theme being pride. Guldasta. Guldasta to haan ji, Gudda sir ki hai, jo unki theme hai. Guldasta jo aap dekh rahe hain mere pe bhi, in pe bhi. Aur acha lagta hai, ab to mardon ko bhi acha lagta hai Guldasta. I think wo fashion gaya to hum bhi pehen rahe hain, aur bahut hi khoobsurat lag rahe hain. Mujhe bahut pasand aa raha hai outfit. To abhi dekhiye, hathi aur Guldasta sab royal. Rajput looking like a full barat or like a bride and groom, in fact. Yeah. It was a bahut fantastic show tha. Ye jo aapke uske bare mein matlab black color aapne choose kiya tha, unhone kiya tha, like nahi nahi ye sab iska koi bhi credit main nahi le sakta, ye sab Gudda ne banaya hai, Rohit Bal ji ne banaya hai, ye unki sensibility hai, unki styling hai, zarurat hi nahi padti aapko koi tips dene ki, kyunki I think I would say at least for men, I think he's one of the best designers we have in the country. एंड इतने सालों से वो कपड़े बना रहे हैं अलग अलग स्टाइल के, और आई थिंक जो एक रॉयल रीगल मैस्कुलिन स्टाइल जो लेके आते हैं वो बहुत ही बेहतरीन करते हैं। हेक्टिक बट इट वाज रियली फन, एंड लाइक सिद्धार्थ सेड द सेटिंग आई थिंक वाज स्पेक्टेक्युलर. Involved a lot of steps, but for all the models in heels, we were a little nervous, but I think it was a beautiful show, and we started off with the whites, the ivory, I love that outfit as well, and ended with these really regal, royal, black themed outfits. So yeah, it was great. It was actually one of the most fun shows I've done. ये तो हो गया, birthday के plans क्या था? मतलब like you were approached on this particular day on your birthday. मेरा जन्मदिन कल ही बन गया, कल रात को तो घर पे थे, वही जैसे बात हुई थी कि इत्तेफाक है कि ये डेट मेरे जन्मदिन पे ही पड़ा। पहले हमारी बात हो चुकी थी मेरे रोहित बाल की कि हम एक शो ज़रूर करेंगे, और उन्होंने कहा कि बॉम्बे आ रहे हैं, तो फिर मैं उससे मुकरा नहीं हुआ, मैंने कहा हाँ बिल्कुल करते हैं, जन्मदिन के दिन पर भी है तो करते हैं। बिल्कुल। आई थिंक जब आप एक आउटफिट को इन्जॉय करते हैं, ये कपड़े मुझे रोज़ पहनने को नहीं मिलते हैं, तो वेन यू इन्जॉय एन आउटफिट ऐसा रॉयल रीगल सेटिंग में बहुत मज़ा आता है। मैंने अपने कॉलेज डेज में काफ़ी रैम शोज़ करे हैं, रोहित बाल के लिए पहले वॉक कर चुका हूँ, तो इतने सालों बाद यू नो उनकी टीम से मिलना, उनके कपड़े पहनना, स्टेज पर जाना, रैम्प वॉक करना, बहुत ही मज़ा आया स्पेशली इस सेटिंग पर। और तो आई थिंक शो बहुत ही अच्छा लगा, एंड हमें मज़ा आया। जगह है काफी हेरिटेज जगह है,
I think it means different things to different people, but I come from, I'm very deeply rooted in my culture, very proud to be Indian. In fact, I'm half Christian and half Parsi, so I feel like I already represent two very different communities. And I think one of the things that makes me most proud to be Indian is that we have so many different religions, people from different backgrounds, people with different ideologies, and yet we all live in harmony in this beautiful country, and that for me makes me very proud of my heritage. बिल्कुल पीएमओ ऑफिस से काफ़ी सारे नाम आए थे यंग एक्टर्स के एक्ट्रेसेस के कि आके डिस्कस करें उनसे मिले हमारे फ्यूचर के बारे में कैसे इस इंडस्ट्री को हम और बेहतर बना सके हमारी क्या क्या शिकायतें हैं या क्या क्या चीज़ ज़रूरतें हैं तो उन्होंने ऑलरेडी जीएसटी का टैक्स जो घटा दिया था तो वो हमसे पहले हो चुका था और वो जानना चाहते थे कि युवा सारे जो एक्टर्स हैं उनकी क्या सोच है तो आई थिंक बहुत ही पॉजिटिव मीटिंग बहुत ही ओके बहुत ही पॉजिटिव मीटिंग है एंड उम्मीद करेंगे कि इससे और भी चीज़ें निकले जीएसटी के बतौर बाकी चीज़ें उनके बहुत सारे प्लान्स हैं सो वी होपिंग इन द फ्यूचर अच्छे बदलाव आए शादी का सीजन चल रहा है ब्राइड ग्रूम जैसे था माहौल वैसा है कैसी फीलिंग होती है नहीं नहीं मेरे खुद को भी प्लान नहीं शादी के सीज़न चल रहा है ऐसा क्रिकेट का सीज़न जैसा नहीं है अभी टाइम है बहुत सारी शादियां हो चुकी हैं हाँ बिल्कुल मैं शादी के लिए तैयार ज़रूर हूँ रोहित बाल के आउटफिट में बट अभी बहुत समय है हाँ जी कहाँ पे हाँ अभी डन गाइस आपको सवाल आपके मन में सवाल है नहीं नहीं अच्छा तो शो एनी अदर क्वेश्चंस यू वांट अस टू आंसर सर यू वांट टू आंसर आंसर यार भी किया ही है ना सर नो नो थैंक यू सो मच बट वेरी गुड नो नो टेक द कन्वर्सेशन इस प्राइड और हेरिटेज की बात करते हैं लेट अस प्राइड फैशन बिल्कुल अब जेन्युइनली अगर प्राइड और हेरिटेज की बात करें इनकी थीम बहुत ही अच्छी है इस साल स्पेशली मैं हमेशा कहता हूँ मुंबई शहर के लिए क्योंकि बॉम्बे में जैसे अगर हिंदुस्तान में कहते हैं कि हर 100 किलोमीटर भाषा बदलती है या लोग बदलते हैं बम्बई में जब मैं आया मैंने देखा एक बिल्डिंग में हर एक अपार्टमेंट में ये चीज़ ये बदलाव आता है यहाँ पे इतना ये कंट्री इतनी डाइवर्स है और ये सिटी उससे ज़्यादा भी डाइवर्स है हर दूसरा आदमी किसी और कल्चर से है और सब एक साथ रहते हैं सो वी शुड बी प्राउड टू बी इंडियन एंड आई थिंक इट्स अ लवली थीम दैट ब्लेंडर्स प्राइड फैशन टूर स्टार्टेड थैंक यू हाँ जी कौन सी बाबा Simba, rocking film, very good. I think congratulations to the team, they're doing so well. Rohit Shetty, Ranveer Singh, great work. Right? Thank you guys, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Just giving quickly, yeah.
स्पेक्टेकुलर पोइट्री. शोभा मुदगल ने इतना अच्छा गाया है और जितना सिंक सब मॉडल्स के साथ एंड इतना इतना अच्छा एंड अमेजिंग कॉस्ट्यूम्स रोहित बाल जी का है. लाइक यू नो इट वाज लाइक अ होल ह्यूज फिल्म टुगेदर. इमोगलाइज्म जैसे बोल सकते. इट वाज अमेजिंग एंड अ रियली ट्रीट फॉर ऑल द ऑडियंस. सुपर्ब. I think today's show was not just a fashion show, it was way beyond it. It was a performance. There was a synergy of energy between the designer, the performers, the models, the clothes, the detailing. It was beyond just a fashion show. I would not want to just call it a fashion show. बहुत सारे फैशन शोज हमने देखे हैं बट ये कुछ अलग था. यू नो इसकी बात ही कुछ अलग थी. आई थिंक रोहित जी का जो एक अंदाज है विद कॉस्ट्यूम्स, आई मीन बहुत कम मिलता है ऐसे. एंड यू कैन इजीली वेरेबल. यू नो आप एक कॉस्ट्यूम को मुझे लगता है दो तीन तरीके से पहन सकते हो. इतना इतना स्पेक्टेकुलर है और बहुत ही अच्छा था. Yes, of course. Siddharth was amazing. I think the audience loved him. And yes, bahar aayi. I think, you know, Siddharth was not just somebody walking the ramp. He participated, he danced, he interacted with the audience. It was not just one model after the other and a showstopper. It was an ambience of synergy between everyone. One special entry hame dekhne ko mile, I know what you're trying to say, but that's also most welcomed. Uski jagah hai, and I think he was welcomed by the audience, and everybody had a good time. Yes. Are you enjoying? Absolutely, and a special mention for the set. The set was spectacular. It was really, really out of this world. And tell us, madam. Your beautiful attire, black and silver. So beautiful. It's beautiful, really. It's very elegant. She is elegant. She's very edgy and extremely sophisticated. And your attire? I would kind of say it's on the same lines. Too glamorous. Too glamorous. Of course. She was stunning. I think she outshone every audience out here today. You are too kind. She was superb. यस बिल्कुल. अभी हम रिलीज कर रहे हैं टोटल धमाल. बस अभी ऑडियंस का आशीर्वाद चाहिए और सभी का ब्लेसिंग चाहिए. गुड लक फॉर द फिल्म. एंड या इट्स नॉट जस्ट दैट शी इज मोर देन जस्ट अ प्रोड्यूसर. आई थिंक शी इज समवन हु लुक्स इनटू द फ्यूचर. She's a woman of today that has a vision, and she actually has the ability, the tenacity to make that vision come true. Wow. Thank you. Thank you. Thank you. One short, it's